मराकश में ज़लज़ले की तबाहकारी के बाद इमदादी सरगर्मियों के सिलसिले जारी है और अब स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो भी मैदान में आ गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने मराकश में अपना लग्जरी होटल ज़लज़ला मुतासरीन के लिए खोल दिया। मराकश शहर में रोनाल्डो का लग्जरी होटल ज़लज़ला मुतासरीन को पनाह फराहम कर रहा है। रोनाल्डो का होटल 4 स्टार है, जिसमें स्विमिंग पूल, फिटनेस सेंटर और रेस्टोरेंट की सहूलियात भी मौजूद है। मराकश में जुमे की रात 6.8 रेक्टर स्केल का ज़लज़ला आया था, जिसके बाद से अब तक हलाकतों की तादाद 2100 तक पहुंच गई है, जबकि ज़लज़ले से जख्मियों की तादाद 2059 है।